हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गेट इट क्लियर चैनल पर। दोस्तों, आपके एचपी हाई कोर्ट की लेटेस्ट अपडेट आई है, जिसमें उन्होंने लिस्ट मेंशन की है कैंडिडेट्स की जिनको रिटन एंड टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जा रहा है। तो आइए हम जल्दी से जान लेते हैं कि कौन-कौन से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनको यहाँ पर आपके टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है। देखो गाइस, यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि यहाँ पर कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है, जो आपकी मेरिट बेसिस के ऊपर जो उन्होंने स्क्रीनिंग टेस्ट में मार्क्स लिए हुए हैं फॉर द पोस्ट ऑफ क्लर्क कम प्रूफ रीडर। एंड जो आपका होने वाला है, आपका जो टाइप टेस्ट और रिटन वो होने वाला है 31/7/2022 को एट न्यू ऑडिटोरियम हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश का। इस टाइमिंग आपके रहेंगे 10:30 बजे सुबह। तो यहाँ पर उन्होंने कैटेगरी वाइज मेंशन किया हुआ है। जैसे सबसे पहले जनरल कैटेगरी की बात की है, नंबर ऑफ पोस्टें 12 हैं। और गाइज यहाँ पर कैंडिडेट का नाम, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ और मार्क्स जो स्कोर किए हैं स्क्रीनिंग टेस्ट में वो उन्होंने मेंशन कर दिए हैं। जैसे कि कट ऑफ मार्क्स भी उन्होंने मेंशन किया है कि 82 रहे हैं। एंड गाइज यहाँ पर उन्होंने हर कैटेगरी के लिए उन्होंने डाली हुई है लिस्ट। जैसे कि सबसे पहले उसके बाद आपकी डाली है एससी के लिए 78, फिर आपकी कैटेगरी शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए 79, आपकी जो रहता है कैटेगरी पीएच हैंडीकैप्ड, ठीक है, उसके लिए 61। तो यहाँ पर जिन जिन कैंडिडेट्स के नाम यहाँ पर मेंशन हुए हैं वो काइंडली तय तारीख और टाइम पर क्या करें, अपने वेन्यू के ऊपर पहुंच जाएं। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो गेट इट क्लियर चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, हैव अ गुड डे एंड ऑल द बेस्ट।